एमआरआई मशीन के अंदर मेटल लेके जाना मतलब अपने जान से हाथ धो बैठना, क्योंकि एमआरआई मशीन आर्ट के मैग्नेटिक फील्ड से 60,000 गुना ज्यादा पावरफुल होता है। ये एक्सरे जैसा नहीं होता। एमआरआई मशीन एक स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड यूज करता है जो बॉडी के वाटर मॉलिक्यूल को मैग्नेटिक फील्ड के साथ साथ अलाइन करता है। इसकी मदद से हम बॉडी के सॉफ्ट टिश्यूज जैसे कि ब्रेन, मसल्स, इवन कि दिल तक देख सकते हैं। लेकिन एक दिक्कत है, एमआरआई मशीन बहुत आवाज करता है, इसीलिए आपको हेडफोन्स मिलती है और एक इमरजेंसी बेल। अगर आपको प्रॉब्लम हुई तो आप ये बेल बजाकर अपने डॉक्टर को तुरंत बुला सकते हो।